क्या आप जानते हैं इतिहास में पहली बार इंसान ने ऐसा हथियार चलाया जिससे पूरा शहर राख बन गया? हम बात कर रहे हैं हिरोशिमा और नागासाकी पर गिरे एटम बॉम्ब की। जानिए उस दिल दहला देने वाली सच्चाई को। 6 अगस्त 1945 अमेरिका ने जापान के शहर हिरोशिमा पर पहला परमाणु बम गिराया। नाम था लिटिल बॉय। 3 दिन बाद 9 अगस्त 1945 दूसरा बम नागासाकी पर गिराया गया। नाम था फैट मैन। हिरोशिमा में लगभग 80,000 लोग तुरंत मारे गए और नागासाकी में 40,000 से ज्यादा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब जरूर करो।